अरे क्या हुआ गुड़िया रानी? कांटे में मछली फंस गई मम्मी, जल्दी आओ ना। रुको गुड़िया, अभी आई। गुड़िया रानी जोर लगाओ, जोर लगा के हैसा। अरे वाह कितनी बड़ी मछली, अरे बाप रे बाप कितनी बड़ी और मोटी मछली है। आज तो इसे खाने में मजा ही आ जाएगा। गुड़िया रानी जल्दी जाओ और चाची से मछली फ्राई करवा लो। ओके मम्मी अभी जाती हूँ। चाची ये लो इस मछली को भी फ्राई कर दो। अरे गुड़िया रानी पहले इसे पानी में धो लो। ठीक है चाची। वाह आज तो मछली मजे से खाऊंगी। ये लो गुड़िया रानी तुम्हारी मछली। पर चाची ये मछली तो साइड से जल गई है। अरे बेटी ये बहुत ही स्वादिष्ट है, खा लो।